Welcome to the current affairs. So today in this class we'll be covering February first week, that is February 2nd to February 8th current affairs. Budget is already uploaded. You can go through the playlist and check. And economic survey, I'll be covering chapter wise. Every chapter I'll be covering very soon. Okay, now coming to the first news, that is, as a part of India's presidency of G20, organized an agriculture infrastructure fund, Madhya Pradesh Farm Gate and Participation of Women Entrepreneurs in the Agriculture Sector. So here we'll be covering this, that is Agriculture Infrastructure Fund. So what is Agriculture Infrastructure Fund? So recently the cabinet in 2020, so you have to remember the year, it is a Pan India scheme and it is also a central sector scheme. It means it is 100% funded and implemented by center, that is central government. It is also called National Agriculture Infrastructure Financing Facility. So this scheme will provide a medium to long term, you have to remember this, there is no short term, it's a medium to long term debt financing facility. For what? For investment in what? In viable projects for post harvest management infrastructure and community farming assets through interest subvention and financial support. Okay, now what is interest subvention? So here the interest subvention will be 3% per annum, limited to 2 crore per project in one location, through though the loan amount can be higher. So interest subvention means if you pay the interest regularly, so your interest will be decreased in later times. That is called interest subvention. It will be for 10 years, 2020 to 2030. And the main features are convergence of all schemes of central and state government, online single window facility, size of the financing facility will be 1 lakh crore, credit guarantee loans 2 crore, cap on lending rate. And like the lending institutions will be commercial banks, cooperative banks, regional rural banks, small finance banks, NCDC, that is National Cooperative Development Corporation, NBFC, etc. etc. Okay. Limitation of 25 projects will not be applicable to state agencies, national and state federations of cooperatives, federations of FPO, federation of SSG. All these things are not much required. Some information you can check from here, but I think this much information is enough. And just go through the beneficiaries. Who are the beneficiaries? These all are the beneficiaries. And from 2021, the government has approved extending the scheme to APMC, state agencies, national, state federation cooperatives, federation of FPOs, and federation of self-help groups. Now, from 2021, these all have been included in the scheme. Okay, so you can check here, nothing much of importance as far as this fund is concerned. Next, government has not allowed external agencies to use ISRO facilities, and only non-government Indian entities are being allowed to use ISRO facilities. So this can be a potential prelims statement. So external agencies are not allowed to use ISRO facilities, only government plus non-government, that too they had to be the Indian entities, they can use. Okay, fine. So here we'll cover something about ISRO. Now ISRO, we all know it is under Department of Atomic Energy, which is under PMO, there is no ministry. So it was INCOSPA, that is an Indian National Committee for Space Research, was established by Nehru 1962. Then that became ISRO in 1969. Department of Space was created in 1972, and ISRO became a part of it and remains so till that. It directly reports to PMO. We have something called Antariksh Corporation Limited. Ye kya hai? Ye ISRO ka marketing arm hai aur marketing wing hai. What exactly does
promotion and commercial exploitation of space products, technical consultancy services and transfer of technologies developed by ISRO. It means commercial काम करता है. For example, ISRO has a particular technology, तो उसको अगर कोई दूसरा country use करना चाहता है, so they deal with that. They deal with the like how to use our ISRO products commercially. किसी को अगर बेचना है या फिर we have to give our services to some other countries, then the antariksh from ISRO will take care of that segment. Now recently news, New Space India Limited is the commercial arm of ISRO with primary responsibility of enabling Indian industries to take up high technology space related activities and is also responsible for promotion and commercial exploitation of the products services emanating from the Indian space. ये तो पहले था, अभी एक न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड काइंड ऑफ PSU ये भी हुआ है. काम सेम है, द वर्क इज़ द सेम. नाउ दीज आर द फैसिलिटीज़, यू कैन जस्ट गो थ्रू इट. विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर तिरुवनंतपुरम में है, नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर हैदराबाद में है, स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद में है, सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा वेरी फेमस, लिक्विड प्रोपल्शन सिस्टम्स सेंटर केरला में है तिरुवनंतपुरम. ओके, सम मोर इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू इसरो. रिसेंटली 2021 लास्ट ईयर डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस एंड अटल इनोवेशन मिशन, ये सबको पता है अटल इनोवेशन मिशन क्या है, ये नीति आयोग का एक स्कीम है. ओके, सो एक ऑर्गेनाइज हुआ था एक इवेंट जहाँ पे नीति आयोग ने अनाउंस किया कि इसरो विल बी अडॉप्टिंग 100 अटल टिंकरिंग लैब्स अक्रॉस द कंट्री, आउट ऑफ विच 45 लैब्स वर अडॉप्टेड एंड रिमेनिंग 55 विल बी अडॉप्टेड सून. जस्ट रिमेंबर, अटल टिंकरिंग लैब जो है, जो कि अटल इनोवेशन मिशन का पार्ट है, ठीक है, इसरो उसको भी अडॉप्ट किया है अभी. अब ये अटल इनोवेशन मिशन होता क्या है, ये जो टिंकरिंग लैब्स है दे वहाँ पर क्या होता है, दे प्रोवाइड एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग इन द आइडेंटिफाइड स्कूल्स में across the country where young minds can give shape to their ideas for societal problems. फिर ये जब स्कूल के टाइम से इफ़ यू स्टार्ट लाइक एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग जब हो जाता है, सो इन वे इट विल लीड टू एंटरप्रेन्योरशिप इनोवेशन इन फ्यूचर. सो इट विल फॉस्टर एंटरप्रेन्योरशिप एंड इनोवेशन एनेबलिंग ओवर 3 million प्लस स्टूडेंट्स बिटवीन क्लास 6 टू क्लास 12 टू अक्वायर प्रॉब्लम सॉल्विंग tinkering and innovative mindset. Okay, so just remember, ISRO भी adopt किया है अटल tinkering labs. और एक स्कीम है जिसका नाम है उन्नति. इट इज़ यूनिस्पेस नैनो सैटेलाइट असेंबली एंड ट्रेनिंग बाई ISRO. जस्ट रिमेंबर, तो यहाँ पर क्या होता है, ISRO offers a training program on nano satellite assembly and building. का नाम है उन्नति, जस्ट रिमेंबर, ठीक है. इंडिया अनाउंस किया ये प्रोग्राम इन 2018 इन वियना ड्यूरिंग द सिंपोसियम टू कमेमोरेट 50th एनिवर्सरी ऑफ द फर्स्ट यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑन एक्सप्लोरेशन एंड पीसफुल यूजेस ऑफ आउटर स्पेस. रिमेंबर दिस, यू कैन गो थ्रू दिस, इट इज़ IR टॉपिक. सो या दैट्स इट, उन्नति जो है इट इज़ रिलेटेड टू यूनिस्पेस नैनो सैटेलाइट असेंबली एंड ट्रेनिंग, इसरो का है. और एक स्कीम है जिसका नाम है युविका, युवा विज्ञानी कार्यक्रम, यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम. तो ये भी इसरो का है. इट इज़ ऑर्गेनाइजिंग ए स्पेशल प्रोग्राम फॉर स्कूल चिल्ड्रेन कॉल्ड यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम युविका टू इम्पार्ट बेसिक नॉलेज ऑन स्पेस टेक्नोलॉजी, स्पेस साइंस, space applications to the younger students with a preference to rural areas. Fine. Next, some future missions of ISRO आप cover कर सकते हो. चंद्रयान 3, चंद्रयान 2 नहीं हुआ, so it is an extension. आदित्य 11 जो कि सन के लिए है, निसार वेरी फेमस, स्पेडेक्स अभी न्यूज में है. सो ऑल दिस 3-4 थिंग्स यू हैव टू कवर फॉर prelims. I have mentioned some information here. So NISAR is NASA ISRO SAR NISAR. It is a low earth orbit observatory. Okay.
बींग जॉइंटली डेवलप्ड बाई नासा एंड इसरो। क्या करेगा ये, वॉट इज़ द वर्क? निसार विल मैप द एंटायर ग्लोब इन 12 डेज एंड प्रोवाइड स्पेशली एंड टेम्पोरली कंसिस्टेंट डेटा फॉर अंडरस्टैंडिंग चेंजेस इन द अर्थ इकोसिस्टम, आइस मास, वेजिटेशन बायोमास, सी लेवल राइज, ग्राउंड वाटर, नेचुरल हैजार्ड्स, एवरीथिंग। ठीक है, इसके लाइक इट विल काइंड ऑफ एक रिमोट सेंसिंग चीज़ है, लाइक एक ऑब्जर्वेटरी है लोअर अर्थ ऑर्बिट पे, जहाँ पे वो पूरा एंटायर ग्लोब को मैप करेगा एंड ऑल दिस इंफॉर्मेशन वी कैन नो फ्रॉम हियर। ओके, इट कैरीज एल एंड एस डुअल बैंड सिंथेटिक अपर्चर रडार, जस्ट रिमेंबर दिस, विच ऑपरेट्स विद स्वीप SAR टेक्निक टू अचीव लार्ज स्वेथ एंड हाई रिजोल्यूशन डेटा। तो ये जो रडार यूज होता है, डेटा भी जो आएगा इट विल बी वेरी हाई रिजोल्यूशन। सो दिस मच इज एनफ व्हेन इट कम्स टू निसार सैटेलाइट। आदित्य L1 विल बी द फर्स्ट स्पेस बेस्ड इंडियन मिशन टू स्टडी द सन। ओके, द स्पेस क्राफ्ट शैल बी प्लेस्ड इन ए हैलो ऑर्बिट अराउंड द लैंग्रेंज पॉइंट L1 ऑफ द सन अर्थ सिस्टम विच इज अबाउट 1.5 मिलियन किलोमीटर फ्रॉम अर्थ। ओके, सो बेसिकली इट इज द फर्स्ट मिशन टू स्टडी द सन, सन को स्टडी करने के लिए है। सो इट विल हेल्प इन अंडरस्टैंडिंग द प्रॉब्लम ऑफ कोरोनल हीटिंग, कोरोनल मास इजेक्शन, प्री फ्लेयर, फ्लेयर एक्टिविटीज़, ये सब चीज़ जो एक सन में होता है, तो ऑल दीज थिंग्स इंफॉर्मेशन कैन बी लाइक वी कैन गेट फ्र�म दिस आदित्य L1 स्पेस मिशन। चंद्रयान 3, इट इज़ अ फॉलो मिशन टू चंद्रयान 2 टू डेमोन्स्ट्रेट एंड टू एंड कैपेबिलिटी इन सेफ लैंडिंग एंड रोविंग ऑन द लूनर सर्फेस, मून के ऊपर है। इट कंसिस्ट ऑफ ए लैंडर एंड ए रोवर कॉन्फिगरेशन। ओके, तो एक पेलोड का नाम है जिसका नाम है शेप, स्पेक्ट्रोपोलरीमेट्री ऑफ हैबिटेबल प्लैनेट अर्थ, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट स्टिल देन यू कैन जस्ट रिमेंबर वन पेलोड का नाम, इफ दे आस्क इट मे हेल्प इन एग्जाम। लैंडर पेलोड चंद्र सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट CHAST, इट इज़ टू मेजर द थर्मल कंडक्टिविटी एंड टेम्परेचर। ओके, सो सम वर्ड्स यू कैन जस्ट रिमेंबर। ओके, नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक इज अपीडा ऑर्गेनाइजेस वर्चुअल बायर सेलर मीट टू हार्नेस एक्सपोर्ट कमोडिटीज फॉर मिलेट्स इन UAE। सो अपीडा क्या है? ओके, अपीडा का फुल फॉर्म है एग्रीकल्चरल एंड प्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी। जो एग्रीकल्चरल एंड प्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट्स है उनका जो एक्सपोर्ट होता है, ये एक अथॉरिटी है जो कि डील करता है उस चीज़ पे। सो ये भी एक एक्ट से आया है, दैट इज इट इज़ ए स्टैट्यूटरी बॉडी। कौन से एक्ट से आया है? अपीडा एक्ट से आया है 1985। विच मिनिस्ट्री? बिकॉज इट डील्स विद एक्सपोर्ट्स, ऑब्वियसली इट विल बी अंडर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। काम क्या है? अपीडा इज मैंडेटेड, इट इज़ मैंडेटरी कि ये काम उसको करना है, विद द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एक्सपोर्ट प्रमोशन, डेवलपमेंट ऑफ शेड्यूल्ड प्रोडक्ट लाइक फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, क्योंकि प्रोसेस्ड फूड है तो ये सब चीज़ का, मीट, पोल्ट्री, डेयरी प्रोडक्ट्स का जो एक्सपोर्ट प्रमोशन होता है, दिस इज़ द एजेंसी, दिस इज़ द अथॉरिटी विच विल डील विद इट। इट हैज़ बीन इंटरेस्टेड विद द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मॉनिटर इम्पोर्ट ऑफ शुगर, शुगर का जो इम्पोर्ट होता है उसको भी मॉनिटर करता है, बाकी एक्सपोर्ट इंक्रीज करने के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस इट विल गिव। ठीक है, रजिस्ट्रेशन ऑफ पर्सन्स एज एक्सपोर्टर्स ऑफ शेड्यूल्ड प्रोडक्ट्स, स्टैंडर्ड फिक्स करेगा, स्पेसिफिकेशन फॉर द प्रोडक्ट्स फॉर द पर्पज ऑफ एक्सपोर्ट्स, ऑल दीज थिंग्स इट विल गिव। ओके, तो NPOP एक नेशनल प्रोग्राम है जो कि प्रीलिम्स में आ चुका है, इट हैज़ ऑलरेडी बीन आस्क्ड। सो अपीडा ऑल्सो फंक्शंस एज द सेक्रेटेरिएट टू द नेशनल एक्रीडेशन बोर्ड फॉर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ अक्रीडिटेशन ऑफ द सर्टिफाइड बॉडीज अंडर द NPOP। ऑर्गेनिक एक्सपोर्ट्स, जो ऑर्गेनिक फूड्स है उसको एक्सपोर्ट करने के लिए एक स्कीम है जिसका नाम है नेशनल प्रोग्राम फॉर ऑर्गेनिक प्रोडक्शन, ये भी मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में है। कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। ओके,
So National Program for Organic Protection. You can go through it because it has already been asked. So I don't think it will be asked again in prelims. ओपीडा का कंपोजिशन चेयरमैन एक रहेगा बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, एक एग्रीकल्चरल मार्केटिंग एडवाइज़र रहेगा टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, एक्स ऑफिशियल है, वन मेंबर रहेगा जो कि नीति आयोग को रिप्रेजेंट करते हैं, दैट मेंबर विल अपॉइंटेड अगेन बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, तीन एमपी रहेंगे, रिमेंबर थ्री एमपीज, ओके, उनमें से टू विल बी बाय लोकसभा, वन विल बी बाय राज्यसभा, बाकी एट मेंबर्स सेंट्रल गवर्नमेंट से रहेंगे फ्रॉम दीज मिनिस्ट्रीज, फाइव मेंबर्स टू बी अपॉइंटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट बाय रोटेशन टू रिप्रेजेंट स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज, बाकी सेवन मेंबर्स फ्रॉम ऑल दीज सेंट्रल गवर्नमेंट एजेंसी, ओके फाइन. नेक्स्ट 12 मेंबर्स फ्रॉम हियर सेंट्रल गवर्नमेंट से जो कि रिप्रेजेंट करता है ऑल दीज प्रोडक्ट्स और इंडस्ट्रीज. फाइन. एक न्यूज़ में था 2020 में अपीडा हैज साइंड MOU मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग विथ SFAC दैट इज स्मॉल फार्मर्स एग्री बिजनेस कॉन्सर्टियम टू ब्रिंग बेटर एनर्जी इन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में और अच्छा एफिशिएंसी लाने के लिए SFAC प्लस अपीडा ने एक MOU साइन किया है. बासमती राइस भी इंक्लूडेड है अपीडा एक्ट में. ओके सो अभी हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज़ SFAC. ये भी एक एग्रीकल्चर टॉपिक है. SFAC बेसिकली इट इज़ अ ऑटोनोमस सोसाइटी प्रमोटेड बाय मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर. इट इज़ नॉट अंडर मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर. पॉइंट टू बी नोटेड हियर. ये मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंडर में नहीं है. मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर उसको प्रमोट करता है. ओके ये बेसिकली एक सोसाइटी है. इट इज़ रजिस्टर्ड अंडर सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट ऑफ 1860, गवर्न बाई ए बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट. और ये बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट को चेयरमैन कौन है? तो चेयरमैन यूनियन मिनिस्टर है एग्रीकल्चर का. सो इट इज़ इम्प्लीमेंटिंग सेंट्रल स्कीम्स ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, नेमली वेंचर कैपिटल असिस्टेंस स्कीम्स, बहुत सारे स्कीम्स को जो कि एग्रीकल्चर बिजनेस को बढ़ाने के लिए, टू इंक्रीज द पोटेंशियल ऑफ एग्रीकल्चर बिजनेस, दिस SFAC प्लेज अ वेरी बिग रोल. सो this society is pioneer in organizing small and marginal farmers as farmer interest groups, farmer producer organization, all these things related to agriculture. Okay, like help karta hai to give them agriculture inputs, smaller marginal farmers ko cheap availability of agricultural inputs diya jaye. This SFAC plays a very big role. और सबसे बड़ी चीज़ है कि SFAC ई नाम प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करता है, नेशनल एग्रीकल्चरल मार्केट स्कीम को इम्प्लीमेंट करता है, जो कि एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहाँ पे फ्री एग्रीकल्चर ट्रेड होता है एंड टू ऑफर प्राइस डिस्कवरी टू द फार्मर्स. और रिसेंटली दिल्ली किसान मंडी को भी इम्प्लीमेंट करता है. सो जस्ट रिमेंबर ई नाम को इम्प्लीमेंट करता है. ओके नेक्स्ट एनवायरमेंट न्यूज़ है. COP 27 रिसेंटली हुआ था UNFCCC इजिप्ट में. इट हाईलाइटेड द फाउंडेशनल प्रिंसिपल्स ऑफ इक्विटी एंड कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज CBDR. ये कॉन्सेप्ट है जहाँ पे लाइक कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी. कॉमन मीन्स गोल सबका सेम है, वेदर इट इज़ डेवलपिंग कंट्रीज और डेवलप्ड कंट्रीज. गोल इज़ द सेम कि हमको क्लाइमेट चेंज को लाइक द ग्लोबल वार्मिंग को कम करना है. बट द थिंग इज रिस्पॉन्सिबिलिटीज आर डिफरेंट बिकॉज डेवलप पहले डेवलप हुए हैं, इंडस्ट्रियलाइज हुए हैं, सो दे हैव मोर लाइक कॉन्ट्रीब्यूशन टूवर्ड्स द ग्रीन हाउस गैसेस. तो उनका रोल अलग होगा, डेवलपिंग का रोल अलग होगा, बट द गोल्स आर कॉमन. दैट इज़ द कॉन्सेप्ट ऑफ कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज. और ये जो कॉन्सेप्ट है ये क्योटो में भी यूज़ हुआ था, ये पेरिस एग्रीमेंट में भी यूज़ हुआ है. ओके अभी न्यूज़ में क्या है. इंडिया एज अ पार्टी टू द UNFCCC, इंडिया इज अ मेंबर ऑफ UNFCCC. तो इंडिया ने सबमिट किया है 2 नेशनल कमीशन एंड 3 BUR, दैट इज़ बाइनल अपडेट रिपोर्ट BUR. क्या होता है इसमें? इसमें इंडिया अपना जो क्लाइमेट एक्शन है, अचीवमेंट है, सब कुछ रिपोर्ट करता है. किसको रिपोर्ट करता है? UNFCCC को रिपोर्ट करता है. ओके क्या कितना ग्रीन हाउस गैस एमिशंस हैं, क्या क्या स्कीम्स हैं,
क्या क्या कितने अचीवमेंट हुआ है, तो काइंड ऑफ अ स्टेटस रिपोर्ट करना पड़ता है UNFCCC को। तो लेटेस्ट BUR रिपोर्ट एनकम्पसेस इन्फॉर्मेशन ऑन नेशनल सर्कमस्टांसेस, नेशनल ग्रीनहाउस गैस इन्वेंट्री, मिटिगेशन एक्शन, क्या क्या स्कीम हुआ है, कितना हम मिटिगेट कर पा रहे हैं, कितना गैप है, कितना फाइनेंशियल टेक्निकल कैपेसिटी नीड और चाहिए, रिपोर्टिंग हो रहा है, वेरिफिकेशन होना चाहिए, ऑल दिस थिंग वो एक डॉक्यूमेंट जैसा एक भेजते हैं, दैट इज़ कॉल्ड BUR, बाइनियल अपडेट रिपोर्ट। अभी तक इंडिया ने 3 रिपोर्ट भेजा है और नेशनल कम्युनिकेशन 2 भेजा है। ओके, नाउ COP27 अभी हुआ था UNFCCC का, कहाँ पे हुआ था, शर्म एल शेख में हुआ था, जो कि इजिप्ट में है। सो यू हैव टू कवर द COP27 इन डिटेल, वी कांट कवर हियर, यू हैव टू कवर इट सेपरेटली, क्या क्या हुआ है, क्या क्या स्कीम्स हुआ है, क्या क्या बातें हुई है, एवरीथिंग यू हैव टू कवर। सो बेटर यू कैन गो टू COP27 UNFCCC ओरिजिनल ORG साइट में जाके, वहाँ पे यू कैन गेट वेरी नाइस इन्फॉर्मेशन एंड ऑल इन्फॉर्मेशन विल बी वेरी मच प्रीलिम्स स्पेसिफिक। तो नेशनल कम्युनिकेशन जो यहाँ पे बात हो रही है नेशनल कम्युनिकेशन की, इफ़ यू सी हियर, नेशनल कम्युनिकेशन अभी तक इंडिया ने किया है, 2 बार सबमिट किया है। ओके, नेशनल कम्युनिकेशन 2 टाइम्स। ये क्या है नेशनल कम्युनिकेशन सबमिशन? बेसिकली जो नॉन NX1 पार्टीज होते हैं, ठीक है, नॉन NX1 पार्टीज, ये सब आप जब क्योटो प्रोटोकॉल पढ़ोगे आपको पता चल जाएगा नॉन NX1 पार्टीज कौन है। सो बेसिकली द नॉन NX1 कंट्रीज आर द डेवलपिंग कंट्रीज जो डिवाइड हुआ है क्योटो में। सो दे हैव टू सबमिट देयर फर्स्ट नेशनल कम्युनिकेशन विद इन 3 ईयर्स ऑफ एंटरिंग द कन्वेंशन एंड एवरी 4 ईयर्स देयर आफ्टर। जब आप कन्वेंशन को एंटर कर रहे हो तब से विद इन 3 साल के अंदर यू हैव टू गिव योर फर्स्ट एनसी, फिर उसके बाद हर 4 साल में एक बार आपको करना पड़ेगा। बाइनियल रिपोर्ट क्या है BUR? इसमें भी नॉन NX1 पार्टीज कंसिस्टेंट विद देयर कैपेबिलिटीज एंड द लेवल ऑफ सपोर्ट प्रोवाइडेड फॉर रिपोर्टिंग शुड सबमिट देयर फर्स्ट BUR बाय 2014। ओके, एंड एवरी 2 ईयर्स देर आफ्टर। तो एज पर रूल 2014 में आपको पहले करना पड़ेगा, देन उसके बाद हर दो साल में आपको करना पड़ेगा। द लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज, देखो नॉन NX1 पार्टीज में इंडिया आ जाता है, ठीक है, जो कि मोस्टली डेवलपिंग कंट्रीज है एज पर द क्योटो प्रोटोकॉल। लीस्ट डेवलप्ड कंट्री पार्टीज एंड स्मॉल आइलैंड डेवलपिंग नेशंस मे सबमिट देयर BURs एट देयर ओन डिस्क्रिशन। वेरी इंपॉर्टेंट प्रिलिम्स पॉइंट्स, जो कि लीस्ट डेवलपमेंट LDC होते हैं और जो कि स्मॉल आइलैंड डेवलपमेंट स्टेट्स होते हैं SIDS होते हैं, दे मे सबमिट एट देयर ओन डिस्क्रिशन, उनके ऊपर है। ओके, फाइन। सो इंडिया ने अभी रिसेंटली COP27 हुआ, उससे पहले COP26 भी हुई थी। So during the 11th facilitative sharing of views at the ongoing COP26, India made a presentation on its 3rd biennial update report that was submitted to UNFCCC. India is particularly vulnerable to climate change. However, India is taking very good mitigation actions. बहुत कुछ अच्छा schemes हो रहा है इंडिया में when it comes to climate change. तो इंडिया ने like it says कि इंडिया represents 17% of the global population. उसका हिस्टोरिकल क्यूमुलेटिव एमिशंस आर ओनली 4%, वाइल करेंट एनुअल एमिशंस आर ओनली 5%। तो ये सब रिपोर्ट में दिया गया है, BUR में रिपोर्ट में दिया गया है, इंडिया हैज सबमिटेड, नो नीड टू रिमेंबर ऑल दिस थिंग्स। अब इंडिया ने CDRI के बारे में भी लिखा, इट इज़ अ कोअलिशन फॉर डिजास्टर रेजिलियंस इंफ्रास्ट्रक्चर। इंडिया इज़ अ मेंबर ऑफ दिस CDRI, इट इज़ ऑल्सो इन करंट अफेयर न्यूज़। इसमें क्या होता है, डिजास्टर जो होता है, डिजास्टर रिलेटेड जो मिटिगेशन प्रोग्राम्स है, हाउ टू रिड्यूस डिजास्टर, इसी कोअलिशन में कंट्रीज विल एक्सचेंज आइडियाज हाउ टू डील विथ डिजास्टर्स। ओके, CDRI। ओके, नेक्स्ट, यूनियन मिनिस्टर फॉर हेवी इंडस्ट्रीज टू इनॉग्रेट एन इवेंट टुवर्ड्स पंचमृत इन मानेसर। Towards Panchamrit word remember karna, it is related to heavy industry or automotive industry, simple remember karna, automotive industry. Okay,
जब ऑटोमोटिव इंडस्ट्री की बात आती है, हेवी मिनिस्ट्री मिनिस्टर ऑफ हेवी इंडस्ट्रीज की बात आती है, तब एक बहुत ही फेमस स्कीम है जिसका नाम है फेम स्कीम, वी हैव टू कवर इट इज़ फास्टर अडोप्शन एंड मैन्युफैक्चरिंग ऑफ इलेक्ट्रिक एंड हाइब्रिड व्हीकल्स। तो बेसिकली इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट करने के लिए फेम स्कीम है, 2015 से है, इट इज़ अ पार्ट ऑफ नेशनल इलेक्ट्रिक मोबिलिटी मिशन प्लान। यहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को इनक्रेज किया जाएगा बाय प्रोवाइडिंग सब्सिडी, सब्सिडी विल बी गिवन बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट, कैसे डिमांड क्रिएट किया जाएगा, पायलट प्रोजेक्ट्स एंड क्रिएटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, बिकॉज इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब यहाँ पे लिथियम आयन बैटरीज ज़रूरत है, बिकॉज लिथियम आयन बैटरी से ही इलेक्ट्रिक व्हीकल्स चलती है एंड मोस्टली लिथियम आयन बैटरीज वी इम्पोर्ट नाउ, तो उसको कम करने के लिए वी हैव टू डेवलप चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर। तो अभी 10,000 करोड़ दिया गया है टिल 2022 फॉर फेम टू स्कीम, नाउ इट इज़ एक्सटेंडेड टू 2024। सेंटर यहाँ पे इन्वेस्ट करेगा इन सेटिंग अप दैट चार्जिंग पॉइंट्स, यहाँ पे पब्लिक सेक्टर यूनिट्स प्राइवेट भी पार्टिसिपेट करेंगे। ओके, करंट इंसाइट ऑन मैकेनिज्म्स ऑफ कोबरा वेनम साइटोटॉक्सिन्स कैन हेल्प एंटी वेनम थेरेपी। तो ये जो न्यूज़ में, तो हम साइटोटॉक्सिन्स के बारे में थोड़ा पढ़ेंगे, जो कि हमारा जनरल साइंस टॉपिक में क्वेश्चन आ सकता है, जनरल साइंस में। मेनली साइटोटॉक्सिक मतलब क्या, इट मीन्स अ सब्सटेंस और प्रोसेस कैन डैमेज सेल्स और कॉज देम टू डाई। साइटोटॉक्सिक मतलब एक सब्सटेंस जो है जो कि सेल को डैमेज कर सकता है और उसी सेल को मार सकता है। साइटो मीन्स सेल, टॉक्सिक मीन्स पॉइजन। जैसे कि यू माइट हैव हर्ड द वर्ड व्हेन टॉकिंग अबाउट केमोथेरेपी ड्रग्स, वो क्या करता है, वो कैंसर सेल को मारता है। केमोथेरेपी कैंसर में हम डे टू डे लाइफ में वी हियर दिस टर्म केमोथेरेपी। इट कैन ऑल्सो डिस्क्राइब अदर टॉक्सिन्स लाइक वेनम फ्रॉम स्नेक्स। ओके, द ह्यूमन इम्यून सिस्टम इवन हैज़ सेल्स दैट आर साइटोटॉक्सिक, जैसे कि टी सेल्स किल बैक्टीरिया, वायरस, कैंसर सेल्स। तो टी सेल्स भी साइटोटॉक्सिक है जो कि ह्यूमन इम्यून सिस्टम में है, जस्ट रिमेंबर। सो ए साइटोटॉक्सिन इज एनी सब्सटेंस दैट हैज़ अ टॉक्सिक इफेक्ट ऑन एन इम्पोर्टेंट सेल्यूलर फंक्शन सच एज वेनम और ए केमिकल एजेंट। एन इम्पोर्टेंट टारगेट इन दिस कंटेक्स्ट आर बायोमेम्ब्रेन्स विच रेगुलेट द इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट ऑफ मेटाबोलिट्स एंड आयन्स। वेनम्स कंटेन साइटोटॉक्सिन, जो स्नेक वेनम होता है, इट कंटेन साइटोटॉक्सिन्स, कार्डियोटॉक्सिन्स, हेमोटॉक्सिन्स, न्यूरोटॉक्सिन्स, कंपोनेंट्स ऑफ विच कैन बी यूज इन द ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर एंड मेनी अदर मेडिकल कंडीशंस। ओके, वन इम्पोर्टेंट न्यूज, वर्किंग आवर्स इन सुप्रीम कोर्ट। ओके, सो इट बिकम्स ए पॉलिटी टॉपिक। सो अभी रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस किरण रिजिजू इन रिटन रिप्लाई टू ए क्वेश्चन इन राज्यसभा टूडे इन्फॉर्म दैट नंबर ऑफ वर्किंग आवर्स, वर्किंग डेज एंड वैकेशन इन कोर्ट्स आर प्रिस्क्राइब्ड एज पर रूल्स फ्रेम्ड बाई रेस्पेक्टिव कोर्ट्स। इसका मतलब जो नंबर ऑफ वर्किंग आवर्स होता है सुप्रीम कोर्ट का या फिर हाई कोर्ट का या फिर सबॉर्डिनेट कोर्ट का, तो इनका जो नंबर ऑफ आवर्स होता है वो द रूल्स आर फ्रेम्ड बाई देमसेल्व्स। ओके, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट का बात किया जाए तो सुप्रीम कोर्ट रूल्स करके एक है 2013। ओके, सो द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया इन एक्सरसाइज ऑफ द पावर्स कन्फर्ड ऑन इट अंडर आर्टिकल 145 मेक रूल्स फॉर रेगुलेटिंग द कोर्ट्स प्रैक्टिस एंड प्रोसीड्यूर्स विच ऑल्सो इंक्लूड सिटिंग्स एंड वैकेशंस। अगर आप आर्टिकल 145 इफ यू सी, यू विल सी कि सुप्रीम कोर्ट अपना डे टू डे रेगुलर प्रैक्टिस और रेगुलर प्रोसीड्योर के ऊपर खुद रूल बना सकता है, दैट इज मेंशनड इन आर्टिकल 145 विच इंक्लूड्स सिटिंग्स एंड वैकेशंस। तो एज पर दिस रूल आर्टिकल 145 सुप्रीम कोर्ट ने बनाया है, दैट इज कॉल्ड सुप्रीम कोर्ट रूल्स 2013। सो यहाँ पे एक चीज यू हैव टू नोट, ये सुप्रीम कोर्ट दिस वन द रूल 2013 सुप्रीम कोर्ट रूल्स प्रोवाइड फॉर सिटिंग्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, लेंथ ऑफ समर वैकेशन, नंबर ऑफ हॉलीडेज ऑफ द कोर्ट एंड ऑल्सो द बेंचेस ऑफ द ऑनरेबल जजेस ड्यूरिंग समर वैकेशन एंड विंटर हॉलीडेज। समर वैकेशन और विंटर हॉलीडेज में भी बेंचेस कितना होगा, दैट विल बी ऑल्सो डिसाइडेड बाई द सुप्रीम कोर्ट, और ये 2013 के रूल्स में लिखा है।
The Supreme Court rules 2013 provided that the period of summer vacation shall not exceed 7 weeks. लेकिन 7 weeks से ज़्यादा exceed नहीं करेगा. And the length of the summer vacation and the number of holidays for the court and the offices of the court shall be such as may be fixed by Chief Justice and notified in the Gazette. So as to not exceed 103 days, excluding Sundays. ठीक है. तो ये सब फिक्स कौन करेगा? चीफ जस्टिस करेगा. मतलब सुप्रीम कोर्ट खुद अपना या रूल्स बनाता है व्हेन इट कम्स टू द वर्किंग आवर्स. सो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट हैज़ नो रोल इन फिक्सिंग द मिनिमम नंबर ऑफ कंपलसरी वर्किंग आवर्स. इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं है कि कितना कंपलसरी वर्किंग आवर्स होगा, कितना वर्किंग डेज होगा. ये सब खुद अपना कोर्ट करता है. व्हेन इट कम्स टू सुप्रीम कोर्ट, इट इज़ द सुप्रीम कोर्ट रूल्स ऑफ 2013. ओके. सो यहाँ पे एक चीज़ पता चलता है कि द इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशियरी इज गेटिंग प्रिजर्व. इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशियरी. ओके. नाउ अगेन और एक बार ये रिपीट हुआ है. CAQM होल्स मीटिंग, इट इज कमीशन फॉर एयर क्वालिटी मैनेजमेंट. ये जनवरी में भी दो बार न्यूज़ में था, टू टाइम्स. सो यू कैन चेक जनवरी करंट अफेयर्स वीडियोस और PDFs. जनवरी 9th में है एंड जनवरी 19th में भी है. यू कैन चेक ऑल डिटेल ऑफ CAQM. आई हैव ऑलरेडी मेंशन. ओके. नेक्स्ट इज क्लीन मिशन फॉर क्लीन गंगा, भी न्यूज़ में है. सो ये काफ़ी पुराना प्रोजेक्ट है और काफ़ी रेप्यूटेड एंड न्यूज़ में भी रहता है. सो नेशनल मिशन फॉर क्लीन गंगा इज़ इम्प्लीमेंटेड बाई नेशनल काउंसिल फॉर रिज्यूमिनेशन प्रोटेक्शन मैनेजमेंट फॉर रिवर गंगा, ऑल्सो नोन एज NGC, दैट इज़ कॉल्ड नेशनल गंगा काउंसिल. मिशन 2011 में हुआ था एज ए रजिस्टर्ड सोसाइटी. और वी ऑल नो वॉट इज़ द ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस मिशन. बेसिकली गंगा को क्लीन करने के लिए एक मिशन है. फाइन. एक न्यूज़ में है 84 DBUs आर ऑपरेशनल अक्रॉस द कंट्री. DBUs क्या है? दीज आर डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स टू सर्व टू द सर्विस ऑफ द नेशन. एग्जैक्टली ये क्या है, विल कवर इट. डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स, दीज आर स्पेशलाइज्ड फिक्स्ड पॉइंट बिजनेस यूनिट हाउसिंग सर्टन मिनिमम डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर डिलीवरिंग डिजिटल बैंकिंग प्रोजेक्ट्स प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज एज वेल एज सर्विसिंग एग्जिस्टिंग फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स डिजिटली. ओके. सिंपल. जैसे कि क्या सर्विस हो सकता है, जैसे कि ओपनिंग ऑफ ए सेविंग्स अकाउंट, बैलेंस चेक, पासबुक प्रिंट करना, ट्रांसफर ऑफ फंड्स, इन्वेस्टमेंट इन फिक्स्ड डिपॉजिट्स, लोन एप्लीकेशन, ये सब. तो ये सब होता है डिजिटल बैंकिंग. एक ही पर्टिकुलर फिक्स पॉइंट में ये सब चीज़, एक ही पर्टिकुलर पॉइंट या फिर यू कैन कॉल इट एज यूनिट में ये सब सर्विसेज आपको मिल जाएंगे. पर एक चीज़ याद रखना कि द डिजिटल बैंकिंग यूनिट डू नॉट हैव ए लीगल पर्सनैलिटी एंड आर नॉट लाइसेंस्ड अंडर बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट ऑफ 1949. नाउ दिस इज अ प्रीलिम्स पॉइंट. ओके. सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी. सो ये भी न्यूज़ में है. रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है द फर्स्ट पायलट ऑफ डिजिटल रुपी रिटेल सेगमेंट ऑन 2022 दिसंबर 1. तो ये भी बात हुई थी लोकसभा में. तो CBDC इज अ डिजिटल फॉर्म ऑफ पेपर करेंसी एंड अनलाइक क्रिप्टो करेंसी दैट ऑपरेटेड इन रेगुलेटरी वैक्यूम दीज आर लीगल टेंडर्स. कौन इशू करता है? सेंट्रल बैंक इशू करता है. इट इज़ सेम एज फियाट करेंसी एंड इज एक्सचेंजेबल ऑन वन टू वन विद द फियाट करेंसी. द डिजिटल फियाट करेंसी और CBDC कैन बी ट्रांजैक्टेड यूजिंग वॉलेट्स बैक्ड बाय ब्लॉकचेन. ओके. तो कहीं ना कहीं ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को यहाँ पे इम्पेटस दिया जा रहा है. बहामास हैज बीन द फर्स्ट इकोनॉमी टू लॉन्च इट्स नेशनवाइड CBDC, जिसका नाम है सैंड डॉलर. नाइजीरिया इज अनदर कंट्री टू हैव रोल्ड आउट Naira 2020. चाइना बिकेम द वर्ल्ड फर्स्ट मेजर इकोनॉमी टू पायलट डिजिटल करेंसी इन 2020. सो बहामास याद रखना, सैंड डॉलर उनका CBDC है. नाउ RBI इज अ स्टैटिक टॉपिक विच वी कवर इन इकोनॉमी.
सो 1934 एक्ट स्टैट्यूटरी बेसिस प्रोवाइड करता है. आरबीआई आया है फ्रॉम द हिल्टन यंग कमीशन ऑफ 1926 एंड बी आर अम्बेडकर वॉज द वन हु हैड गिव हिज इनपुट्स टू द यंग हिल्टन यंग कमीशन. और इसी कमीशन ने बोला कि आरबीआई दैट हैज़ टू बी अपेक्स बैंकिंग ऑर्गेनाइजेशन. तो द गवर्न आरबीआई को गवर्न कौन करता है? सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स करता है जो कि 21 मेंबर्स का है. आई हैव अ सेपरेट वीडियो ऑन दिस, यू कैन गो थ्रू दैट वीडियो. एंड लाइक लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन इज देयर टू कवर आरबीआई व्हिच कांट बी कवर्ड इन करंट अफेयर्स. सो यू हैव टू कवर आरबीआई फ्रॉम द स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू व्हिच इज अवेलेबल इन योर इको कोर्स, इकोनॉमिक कोर्स. ओके, सो दीज आर द फंक्शंस ऑफ आरबीआई. फेक करेंसी को डिटेक्ट करना, इट इज़ द बैंकर ऑफ द गवर्नमेंट, रेगुलेटर ऑफ पेमेंट एंड सेटलमेंट. तो यहाँ पे एक PSS एक्ट ऑफ 2007 है, यू हैव टू कवर. ओके फाइन. मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी वेरी कॉमन है MPC, जो कि इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, देर इज़ अ कमिटी वेयर थ्री गवर्नमेंट प्लस थ्री RBI मेंबर्स विल बी देयर, हेडेड बाई RBI गवर्नर. 2006 से हुआ है. इन्फ्लेशन टारगेट होता है यहाँ से, इट इज सेट वंस इन एवरी 5 years. इट इज सेट बाय द गवर्नमेंट इन कंसल्टेशन विद RBI. जब इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए MPC टेक्स केयर, जो कि हम न्यूज में सुनते हैं रेपो रेट. तो दीज आर ऑल पार्ट ऑफ योर इकोनॉमी स्टैटिक. नेक्स्ट, तमिलनाडु डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडर. सो न्यूज़ में क्या है, इन तमिलनाडु डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडर 5 nodes नेमली चेन्नई, कोयम्बटोर, होसूर, सालेम, तिरुचिरापल्ली हैव बीन आइडेंटिफाइड. रिमेंबर द नेम्स. ओके, होसूर, सालेम, तिरुचिरापल्ली, चेन्नई एंड कोयम्बटोर, दीज आर द नेम्स ऑफ द इंडस्ट्रियल कॉरिडर इन तमिलनाडु. अभी तक 2 इंडस्ट्रियल कॉरिडर, डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडर, एक है उत्तर प्रदेश में और एक है तमिलनाडु में. ओके, सो उत्तर प्रदेश में ये है, तमिलनाडु में. दीज आर द प्लेसेस यू हैव टू रिमेंबर. ओके, सो गवर्नमेंट हैज 2 डिफेंस कॉरिडर्स, वन इज उत्तर प्रदेश, वन इज तमिलनाडु. यू हैव टू रिमेंबर द नेम्स, जैसे अलीगढ़, लखनऊ, कानपुर, चित्रकूट, झांसी, आगरा. ओके, सो या दैट्स इट. नेक्स्ट इज इंडिया रैंक्स फर्स्ट इन द मिल्क प्रोडक्शन इन द वर्ल्ड, कॉन्ट्रीब्यूटिंग 24% ऑफ द ग्लोबल मिल्क प्रोडक्शन. ओके, सो डेयरी सेक्टर के बारे में पढ़ना है, यहाँ पे थोड़ा रैंकिंग पढ़ लेते हैं. उत्तर प्रदेश इज द हाईएस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट, रिमेंबर, कॉन्ट्रीब्यूटिंग 18% ऑफ द टोटल मिल्क प्रोडक्शन. सो UP, राजस्थान, आंध्रा, गुजरात, पंजाब, रिमेंबर UP. सो अकॉर्डिंग टू फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इंडिया इज द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर, 20% ऑफ ग्लोबल प्रोडक्शन. सो इंडिया ग्लोबल प्रोडक्शन में इंडिया ग्रेटर देन US, चाइना, पाकिस्तान, ब्राज़ील. ओके, सो UP इंडिया में सबसे ज़्यादा है, फिर राजस्थान, आंध्रा. ओके, नॉर्थ ईस्ट में नहीं है, पूरा नॉर्थ में नहीं है, जम्मू में नहीं है, वेस्ट में भी नहीं है, इवन प्योर ईस्ट में भी नहीं है. लाइक व्हेन इट कम्स टू द हाईएस्ट, ऑब्वियसली है, लेकिन उतना नहीं है जितना इस स्टेट में है. सो डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, इट इज़ अ नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड. ये एक इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस है, एस्टेब्लिश्ड बाय एक्ट. एनी इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस स्टेटस देने के लिए द गवर्नमेंट हैज़ टू पास थ्रू बाई द एक्ट. 1965 से है. इट इज़ फाउंडेड बाई डॉक्टर वर्गीज क्यूरियन, हु इज़ कॉल्ड एज इंडियाज मिल्कमैन. हेडक्वार्टर गुजरात में है, आनंद में. ओके, सो बेसिकली डेयरी डेवलपमेंट को, लाइक टू डेवलप दिस डेयरी इंडस्ट्री,
दिस इज़ द बोर्ड, और यही बोर्ड इम्प्लीमेंट करता है नेशनल डेयरी प्लान विच इज़ ए सेंट्रल सेक्टर स्कीम अंडर मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर टू इंक्रीज द प्रोडक्टिविटी ऑफ मिल्क एनिमल्स. रूरल मिल्क प्रोड्यूसर्स को एक्सेस ज़्यादा दिया जाएगा टूवर्ड्स द मिल्क प्रोसेसिंग सेक्टर. ओके, सम मोर स्कीम्स यू हैव टू कवर ऑन योर ओन. डेयरी सेक्टर का नेशनल हस्बेंड्री इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड ये इम्पोर्टेंट है, राष्ट्रीय गोकुल मिशन इम्पोर्टेंट है, एंड जस्ट यू कैन गो थ्रू दिस वन बट दिस टू आर वेरी मच इम्पोर्टेंट, यू हैव टू मेक नोट्स. गो थ्रू अर्थपीडिया और विकासपीडिया स्कीम्स के लिए, ये दो साइट परफेक्ट है. ओके ओके, नो प्रपोजल टू कन्वर्ट नेशनल कमीशन फॉर सफाई कर्मचारीज इनटू स्टैट्यूटरी बॉडी. तो सफाई कर्मचारीज का एक कमीशन है, उसके बारे में वी हैव टू कवर. अभी तक कोई प्रपोजल नहीं है टू कन्वर्ट इनटू स्टैट्यूटरी बॉडी, लेकिन ये शुरुआत हुआ था एज ए स्टैट्यूटरी बॉडी, लेकिन अभी ये स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है. वी विल कवर इट. सो ये एस्टेब्लिश हुआ है 1993 पे एज पर द नेशनल कमीशन फॉर सफाई कर्मचारीज एक्ट 1993. यह पहले एक स्टैट्यूटरी बॉडी था 1993 से. काम क्या करता है, टू गिव रिकमेंडेशंस टू द गवर्नमेंट रिगार्डिंग स्पेसिफिक प्रोग्राम्स फॉर वेलफेयर ऑफ सफाई कर्मचारीज के वेलफेयर के लिए. दिस कमीशन विल गिव एडवाइस टू द गवर्नमेंट. तो ये एक्ट क्या हुआ, सीज टू हैव इफेक्ट फ्रॉम 2004. ठीक है, आफ्टर दैट द टेन्योर ऑफ द कमीशन हैज़ बीन एक्सटेंडेड एज ए नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी फ्रॉम टाइम टू टाइम थ्रू रिजोल्यूशन. रिमेंबर एट प्रेजेंट इट इज़ नॉट अ स्टैट्यूटरी बॉडी. ओके, तो बेसिकली सफाई कर्मचारी दे आर आइडेंटिफाइड एज मैनुअल स्कैवेंजर्स इन द कंट्री. ठीक है, एंड देर इज़ एन एक्ट जैसे कि प्रोहिबिशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट एज मैनुअल स्कैवेंजर्स एंड रिहेबिलिटेशन एक्ट ऑफ 2013. इस एक्ट के अंतर्गत दिस कमीशन हैज़ बीन असाइन टू वर्क टू मॉनिटर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दिस एक्ट. इस एक्ट में मैनुअल स्कैवेंजर्स का प्रोहिबिशन की बात होती है, एंड दिस कमीशन हैज़ बीन गिवन द टास्क ऑफ सीइंग और टू मॉनिटर वेदर दिस एक्ट इज़ गेटिंग इम्प्लीमेंटेड और नॉट. ओके, और कोई भी अगर कंप्लेन आता है तो उसको इंक्वायर करेगा. सो यू हैव टू नोट दैट इंडिया हैज़ बैंड द प्रैक्टिस दिस प्रैक्टिस दैट इज दिस मैनुअल स्कैवेंजिंग अंडर द प्रोहिबिशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट एज मैनुअल स्कैवेंजर्स एंड देयर रिहैबिलिटेशन एक्ट ऑफ 2013. द एक्ट बैन्स द यूज ऑफ एनी इंडिविजुअल मैनुअली क्लीनिंग, कैरिंग, डिस्पोजिंग ऑफ और अदरवाइज हैंडलिंग इन एनी मैटर ह्यूमन एक्सपेक्टर टिल इट्स डिस्पोजल. इट रिकॉग्नाइजेस मैनुअल स्कैवेंजिंग एज डी ह्यूमनाइजिंग प्रैक्टिस. विच एक्ट, दिस इज द एक्ट, 2013 का एक्ट है. 8 प्रोजेक्ट्स अंडर कॉरिडर, नेशनल इंडस्ट्रियल कॉरिडर. तो ये कॉरिडर के बारे में अभी डिस्कस करेंगे. नेशनल इंडस्ट्रियल कॉरिडर डेवलपमेंट एंड इम्प्लीमेंटेशन ट्रस्ट, जिसको हम बोलते हैं निकडिट. ओके, ये निकडिट जो है ये इम्प्लीमेंट करता है इंडस्ट्रियल, किसको, इंडस्ट्रियल कॉरिडर्स को. नेशनल लेवल पर जो इंडस्ट्रियल कॉरिडर्स है उसको इम्प्लीमेंट करता है ये ट्रस्ट निकडिट. अभी 8 प्रोजेक्ट्स अंडर नेशनल इंडस्ट्रियल कॉरिडर कवर करेंगे. ओके, सो पहले तो नेशनल इंडस्ट्रियल कॉरिडर प्रोग्राम, इसी को इम्प्लीमेंट करता है निकडिट. द नेशनल इंडस्ट्रियल कॉरिडर प्रोग्राम इज एन एम्बिशियस प्रोग्राम ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन विच इट इज एनविसाज्ड टू डेवलप ए न्यू इंडस्ट्रियल सिटीज एज स्मार्ट सिटीज एंड टू कन्वर्ज द नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजी इन द इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर. ये बहुत ही एम्बिशियस प्रोग्राम है, जो कि गवर्नमेंट क्या करता है, इसमें न्यू इंडस्ट्रियल सिटीज बनाएगा, उसको स्मार्ट सिटीज बनाएगा, और वहाँ पे अच्छा खासा नेक्स्ट जनरेशन टेक्नोलॉजीज भी इम्बाइब इनटू दिस इंफ्रा सेक्टर. इसका इम्प्लीमेंटिंग एजेंसीज कौन है, निकडिट है. तो ऑब्वियसली जब इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनती है तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज होगा. ओके, ओवरऑल सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा, इन्वेस्टमेंट आ जाएगा. ओके, इट विल बी इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन. सो निकडिट किसके अंडर में, निकडिट मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के अंडर में, उनके अंडर में एक डिपार्टमेंट है, डेट इज DPIIT, दैट इज डिपार्टमेंट फॉर प्रमोशन एंड इंडस्ट्रियल एंड इंटरनल ट्रेड. निकडिट कब से हुआ था, 2007 से हुआ था, एज दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर प्रोजेक्ट, तब ये बन रहा था. ओके, फिर उसके बाद इसका मैंडेट बहुत बढ़ गया, नाउ अभी 2016 से ये निकडिट से नाम से है. ओके,
तो इट इज़ ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर अप्रूविंग एंड सैंक्शनिंग प्रोजेक्ट्स. जितने भी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर प्रोजेक्ट्स हैं उनको मॉनिटर कोऑर्डिनेट करेगा. ओके, तो ऑल दिस सेम थिंग्स आर मेंशन हियर. सो ये आप देख सकते हैं, दिल्ली मुंबई, अमृतसर कोलकाता, चेन्नई बेंगलुरु, ये सब है. उड़ीसा इकोनॉमिक कॉरिडोर, दिल्ली नागपुर इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, ऑल दिस थिंग्स यू कैन जस्ट हैव ए लुक. ओके, नाउ पर्सनैलिटीज इन न्यूज़. फर्स्ट पर्सनैलिटी इज सत्येंद्र नाथ बोस, एक इंडियन फिजिसिस्ट है. वॉज बॉर्न इन 1894 जनवरी 1. उनको पद्मभूषण भी मिला है. नाउ ही वॉज नोन एज द फादर ऑफ गॉड पार्टिकल. ही वर्क विथ एल्बर्ट आइंस्टाइन टू डिफाइन वन ऑफ द टू बेसिक क्लासेस ऑफ सब एटोमिक पार्टिकल्स. वॉज क्रेडिटेड फॉर डिस्कवरिंग द गॉड पार्टिकल्स. जो बॉसन्स होते हैं ना, इट वॉज नेम्ड आफ्टर हिम. जनवरी करेंट अफेयर्स में हैड ऑलरेडी कवर्ड दिस गॉड पार्टिकल के बारे में. ओके, टुगेदर विथ मेघनाथ शाह बोथ ऑफ देम आर क्रेडिटेड इन एस्टेब्लिशिंग द मॉडर्न थियोरिटिकल फिजिक्स इन इंडिया. ओके, सत्येंद्रनाथ बोस वॉज बॉर्न इन कोलकाता, बेस्ट नोन फॉर हिज वर्क इन क्वांटम मैकेनिक्स इन द अर्ली 1920s, फॉर प्रोवाइडिंग द फाउंडेशन ऑफ बोस आइंस्टाइन थियोरी और स्टैटिस्टिक्स एंड द थियोरी ऑफ बोस आइंस्टाइन कंडेंसर. डायरेक्ट क्वेश्चन केम इन 2018 मेन्स यूपीएससी. डायरेक्ट क्वेश्चन कि एक्सप्लेन द बोस आइंस्टाइन थियोरी तब आया था. व्हेन आई गेव द मेन्स दैट ईयर, सो लाइक वी वर हमको पता ही नहीं था ये क्या है, सो हमने ये क्वेश्चन छोड़ के आए थे. सो दोज टाइम्स लोग आज भी आ सकते हैं वैसे क्वेश्चन. सो यू नीड टू नो अ लॉट ऑफ थिंग्स. सो दे आर कनेक्टिंग बिकॉज सत्येंद्रनाथ बोस इज अ मॉडर्न हिस्ट्री टॉपिक एंड बिकॉज ही प्रोवाइडेड द फाउंडेशन ऑफ दिस, सो दे आस्क्ड इन 2018 मेंस. ठीक है, ओके. सो यू कैन गो थ्रू द बोस आइंस्टाइन थ्योरी. दे मे आस्क इन स्टेट एग्जाम्स ऑल्सो. ओके, सो दो उनके नाम पे एक सेंटर है, द एस एन बोस नेशनल सेंटर फॉर बेसिक साइंसेस. 1986 में हुआ था कलकत्ता में. एंड ही वॉज इलेक्टेड एज अ फेलो ऑफ द रॉयल सोसाइटी 1958 एंड द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नेम्ड हिम अ नेशनल प्रोफेसर. ओके, फाइन. सो सत्येंद्रनाथ बोस वॉज द क्रिएटर ऑफ क्वांटम स्टैटिस्टिक्स. He developed this theory. Padma Bhushan मिला उनको 1954 में God particle. So yeah, this much thing is enough, I guess. यहाँ पर आप देख सकते हैं सत्येंद्रनाथ बोस प्लेइंग एसराज, ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है. ओके, कैलकाटा एंड ढाका यूनिवर्सिटीज़ में वो एसराज बजाते थे. नेक्स्ट इज राजकुमारी अमृत कौर, वेरी फेमस पर्सनैलिटी, ग्रेट फ्रीडम फाइटर, पॉलिटिशियन, prominent leader in the national movement. She was the first health minister of India. Okay, she founded the AIIMS and argued for its autonomy. She was a firm believer in women's education, their participation in sports, healthcare. Okay, now she was also a part of constituent assembly. Remember, she was a part of constituent assembly. So question aa sakta hai, role of women in constituent assembly or in independent India, pre-independence India. So this is one point you can mention. So she developed her inclination towards politics during the time she spent with her father, who had close contact with many Congress party members such as G.K. Gokhale. 1930s mein she ventured into Indian freedom struggle, strongly criticized Ramsay MacDonald's 1932 communal award, very famous communal award, which presented separate electorates to several minority communities and oppressed classes. So communal award 1931-1932 mein depressed classes ko separate electorates ke liye diya tha, present kiya tha, jiske wajah se Gandhi went on a hunger strike. So these are all modern history topics. So she was the one, Amrit Kaur, who strongly criticized. Phir 1932 mein All India Women's Conference unhone kiya. Theek hai, so moved a resolution to register their opposition to the award for touching the womanhood of India and to unitedly push for joint electorates.
in the comment box please mention the meaning of joint electorates. Okay, for her participation in various Indian freedom movement, Kaur was imprisoned multiple times. Salt satyagraha pe unko she was arrested. Fir sedition ke charges mein bhi she was arrested. 1937 quit India movement mein bhi she was arrested. 1942 so all these things you can mention. Lathi charge hua tha unko. Then constituent assembly mein she was elected from central provinces and Berar. Congress ki taraf se wo constituent assembly mein the. And she was a prominent member of the assembly's fundamental rights subcommittee and minorities subcommittee. Okay, 1956 mein AIIMS bill she introduced for finally AIIMS aa gaya tha. And she was the deputy leader of the Indian delegation to UNESCO 1945-1946 mein. It's a very big thing. Even 1950 mein she became the first Asian president of the WHO World Health Assembly. This is the apex decision making body of World Health Organization. First female and first Asian president hai, and also led India's delegation to the WHO several times. So the last one is Vellalur Anna Swami Sundaram. Not much important, but you should know some information so that it may help you in eliminating options if questions came. Gandhian the, associate the Mahatma Gandhi ke, and a confidant of Madan Mohan Malviya. He was inspired to join the freedom struggle in 1915 by listening to Gandhiji. So that's it for today. Thank you.